सर्दी का मौसम आरंभ हो गया है और अब की बार सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है। लेकिन अक्सर सर्दियों में खांसी की बड़ी समस्या है। कई लोगों को खांसी लंबे समय तक ठीक नहीं होती। मैं आज नेचुरल तरीका बताता हूँ, इसको कम समय में आप नेचुरल तरीके से कैसे इसका इलाज कर सकते हैं। आपने क्या करना है, एक नींबू लेना है, उसको 20 से 30 सेकंड गैस की लो के ऊपर रखना है। 20-30 सेकंड के बाद उसको बीच में से काट कर उसका चम्मच में रस निकाल कर उसमें कुछ मात्रा में काला नमक डालना है, कुछ मात्रा में अदरक का रस डालना है और उसका प्रयोग करना है। कुछ समय के बाद आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। जितनी भी बलगम जमी हुई है उसको बाहर निकालने में मदद करेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आएगी। इस जानकारी को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए।